स्वागत है। आज हम बात करेंगे इंटेस्टिनल रंबलिंग के बारे में। अगर आपके हाथों में गुड़गुड़ाहट होती है तो वन पॉइंट ट्रीटमेंट में इसका बहुत ही आसान सा तरीका है। वन पॉइंट ट्रीटमेंट में इंटेस्टिनल रंबलिंग के लिए यानी अगर आपके हाथों में गुड़गुड़ाहट होती है तो आपको बियोल मैग्नेट लेना है जिसके दो साइड है, येलो और व्हाइट, और आपके हाथ के बैक साइड के UB21 पॉइंट पे मैग्नेट का येलो साइड सर्जिकल टेप से स्टिक करना है और व्हाइट साइड आपकी तरफ रहेगा। सर्जिकल टेप आपको पास के मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। बियोल मैग्नेट और चार्ट ऑर्डर करने के लिए हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स देखिए। हमारे और भी वीडियोस के लिए लॉग ऑन कीजिए www.lionsactiontv.com। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।